हेलो गाइस, देखिए अभी हम लोग जीआई जो फायर अलार्म का होता है ना, जीआई वो पाइपिंग किया, अभी और कर रहे हैं। ये वहाँ काटो करते हैं 20। ये नहीं के थ्रेड कम ही मारे हुए ठीक है। और कहते फुल थ्रेड वाला हम काट दें, फुल थ्रेड। कति वाला करे फुल कटवाए। हाँ, फुल वाला एक साइड, इस साइड अथी फ्री है ना। हाँ तो ये नहीं वाला हम फुल ला लीजिए। हाँ, फुल ले लो। 24.5 सेंटी काट दे। 24.5 एगो ही के नाप हुई। चलो हाँ, एगो ये नाप लो। ये के सेंटर है सामने में हम ओकरो फुले ले लो। 29 काटो। 29 है। हाँ ये 29 और ये 24.5।